इस वीडियो में हम इफ़ेक्ट लाइब्रेरी में देखेंगे कौन कौन से ऑब्जेक्ट आते हैं और उन्हें कैसे यूज करते हैं। तो सबसे पहले बिल्ड मोड के अंदर इफ़ेक्ट में आपको डबल क्लिक करना है और इफ़ेक्ट में आपको ये 5 प्रकार के ऑब्जेक्ट मिलेंगे। सबसे पहले है फाउंटेन्स। यहाँ आपको फाउंटेन मिल जाएंगे डिफरेंट टाइप के, और ये फाउंटेन रियलिस्टिक होंगे, यानी आपको फाउंटेन्स चलते हुए नज़र आएंगे। जैसे कि हमने ये वाला फाउंटेन लिया और ये तो ऐसा लग रहा है जैसे कहीं से पानी गिर रहा है, तो ऐसी कोई जगह होनी चाहिए जहाँ से गिरे। तो अभी हम ऐसा वाला फाउंटेन लेते हैं जिसमें नीचे से पानी निकलता है। सिंगल प्लेसमेंट हम करते हैं इसका। ये देखिए फाउंटेन्स, रियलिस्टिक फाउंटेन्स मिलेगा आपको यहाँ पे। और ये तो झरना जैसा है कुछ। ये तो यह फाउंटेन है, सबसे पहला ऑप्शन मिलता है फाउंटेन्स का। तो आप ऐसे ढेर सारे फाउंटेन क्रिएट कर सकते हैं। जो ये फाउंटेन टाइप है, ये फाउंटेन टाइप वहाँ होता है जैसे कहीं से पानी गिर रहा है किसी जगह से, किसी पहाड़ से या ऐसे किसी जगह से, तो वहाँ पे हम इस टाइप के फाउंटेन का यूज करते हैं। जैसे हम यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम इस फाउंटेन को लगा दें, तो ऐसा लगेगा इस झरने से पानी यहाँ से गिर रहा है पानी। यहाँ पे लगाते हैं और इसको लगाने के बाद हम स्केल कर देते हैं। अभी वो लगा ही नहीं, फिर से क्लिक करते हैं यहाँ पे, ये अप लग गया और इसको स्केल करते हैं। और स्केल करने के बाद इसको मूव करते हैं, रिमूव। और चाहे तो आप रोटेट भी कर सकते हैं इसको। ये अब सही है, ठीक है। तो अब ऐसा लग रहा है कि यहाँ से झरना गिर रहा है और बहुत ही रियलिस्टिक लुक लग रहा है इसका। तो इस प्रकार हम इस झरने का यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे अनेक प्रकार के झरने, इन सब को आप एक्सप्लोर करिए और यूज करके देखिए, ठीक है। जैसे एक ये झरना है, ये वाला झरना वहाँ से होता है जैसे कोई आप बिल्डिंग देखे होंगे जहाँ पे आर्टिफिशियल झरने बनाए जाते हैं, पूरे दीवार से झरना गिर रहा होता है, तो वहाँ के लिए। नेक्स्ट आता है फायर। अब जैसे आग जलानी है हमें कहीं पे, तो हम फायर का यूज करेंगे। तो अपने सीन में हमें अगर कहीं पे फायर जलानी है तो हम यहाँ से एक फायर ले लेते हैं। इस फायर को लिया, जैसे कि ये लोग आ, आग से हाथ सेक रहे हैं या फिर वहाँ सर्दी की वजह से आग लगा रखी है, तो इस आग का जो साइज है, ये देखिए हर एक चीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। फायर ऑफ फ्लेम इसको घटा दीजिए। और इमीटर एरिया, ये देखिए इमीटर एरिया यानी इसका रेडियस, पार्टिकल काउंट, और ठीक। तो ऐसे यहाँ पे हम आग लगा सकते हैं इसको, आग में। नेक्स्ट है, यहाँ आग के कई प्रकार से आग दी गई हैं, ठीक है। तो इन सारी आग को आप लगा के देखिए और यूज करिए कहाँ पे क्या लगा सकते हैं। लेकिन देखिए अगर हम यहाँ पे वेदर को रात कर देंगे तो देखिए आग हमें नज़र आएगी, ये देखिए, ठीक है ना। आग जलती हुई फिर भी नज़र आ रही, तो कितना अच्छा लग रहा है, जैसे शाम हो गई है और ये लोग आग जला के वहाँ उससे कुछ भून रहे हैं या सेक रहे हैं। फिर से आते हैं ऑब्जेक्ट में। देखिए रात हो गई तो फिर से दिन करना पड़ेगा हमको, सूरज को ऊपर ले जाना पड़ेगा। नेक्स्ट ऑप्शन आता है स्मोक का। अब देखिए जैसे आग जल रही है, यहाँ से स्मोक भी निकलेगी, ठीक है। सपोज दैट आप स्मोक निकालना चाहते हैं, ऐसी कोई स्मोक, तो इस स्मोक को यहीं पे ऐसे लगा दीजिए। तो देखिए अब ऐसा लग रहा है कि आग भी जल रही है और इससे धुआं भी निकल रहा है। और यहाँ पे स्मोक के डिफरेंट टाइप के दिए गए हैं, जैसे ये रेड स्मोक दी गई है, ठीक है, ग्रीन स्मोक है। तो इस सारी स्मोक को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन आता है फॉग का।
अब फॉग बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, जैसे किसी भी सीन को बहुत ही ज़्यादा रियलिस्टिक बनाने के लिए, ठीक है। यहाँ से हम किसी एक फॉग को लेते हैं, जैसे इस फॉग को ले लिया, और इस फॉग को लेने के बाद ऐसे वहाँ पे ड्रॉप कर दीजिए। और अपने सीन में और भी फॉग लगा सकते हैं, जैसे कि अभी देखिए पानी है, यहाँ झरना है, इसके किनारे किनारे आप पता है फॉग जैसा कुछ होगा, तो यहाँ पे फॉग लगा दीजिए। और यहाँ पे पानी में अब हम देखिए यहाँ पे फॉग के कई प्रकार के दिए गए हैं, ठीक है। वाटर डस्ट, ये वाली फॉग, जैसे बहुत ही पानी की फुहार छोड़ी जाती है ना जब, तो ऐसा कुछ होता है। तो ये देखिए ये जो फॉग लगाई थी अभी हमने, इसको सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। ये इफेक्ट से सेलेक्ट होगी ये फॉग। इस फॉग को सेलेक्ट करिए, डिलीट कर दीजिए, क्योंकि ये फॉग यहाँ पे सूटेबल नहीं लग रही है। तो बाकी आते हैं, ये तो फॉग हो गया, ठीक है। आप जैसे कि ये वाली फॉग है, बहुत ही हल्की फॉग है। और फॉग वन, ठीक है, ये फॉग सही है। ये हल्का लग रहा है, जैसे कि हम सर्दियों में महसूस करते हैं, ऐसा कुछ फॉग होता है हमारे पास। तो ये फॉग हो गया। नेक्स्ट आता है लीव्स। यहाँ पे पत्तियाँ गिरी हुई, जैसे कि अगर ऐसा कोई फ्लावर है या ट्री है हमारे पास जो पत्तियाँ छोड़ता है, तो उसके नीचे हम इन पत्तियों को गिरा सकते हैं। हमने ऐसा कोई ट्री लगाया नहीं, तो सबसे पहले हम एक ऐसा ट्री लगाते हैं, ब्रॉड लीफ वाला, जो जैसे ये वाला ट्री है। तो इस ट्री को हमने ऐसे यहाँ पे लगा दिया। और अब आते हैं हम इफ़ेक्ट में। इफ़ेक्ट में आने के बाद लीव्स में आते हैं, और यहाँ पे देखिए, अगर इनको यहाँ पे ऐसे रख देते हैं, तो लगेगा कि इस पेड़ से कुछ पत्तियाँ गिर रही हैं, ऐसा देखिए इफ़ेक्ट आएगा। और ओके कर देते हैं, तो देखिए कितना ब्यूटीफुल सीन आपको नज़र आएगा यहाँ पे, ठीक है। जैसे जब लाइट आती है तो ऐसे कुछ, देखिए सुबह सुबह जब सूरज उगता है तो एकदम ओस में उसकी लाइट ऐसी नज़र आती है, एकदम रेत जैसी बनी हुई। तो यहाँ पे हर एक चीज़ कितनी रियलिस्टिक नज़र आएगी, एकदम रियल सीन क्रिएट कर पाएंगे आप अपने एनवायरनमेंट का। तो बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है ये। तो इस वीडियो में हमने इफ़ेक्ट्स के बारे में जाना। नेक्स्ट लाइब्रेरी है हमारी साउंड की। अब देखिए यहाँ पे एक लोकेशन, फिर नेचर, फिर थिंग्स एंड पीपल। तो यहाँ पे ये जो लोकेशन है, जैसे किसी पे ले जाएंगे ना उसकी आवाज़ सुनाई देगी आपको। एयरप्लेन के एयरपोर्ट के अंदर, कैफे के अंदर कैसी आवाज़ होती है, ठीक है। और म्यूजियम के अंदर कैसी आवाज़ होती है, तो ये सारी आवाज़ है। यहाँ पे डिफरेंट टाइप के लोग होंगे, जैसे आपने एक सेटअप लगा दिया लोगों का, तो लेकिन वहाँ पे अगर साउंड नहीं होगी तो भी अधूरा लगेगा। तो यहाँ से आप अपनी सारी साउंड्स को ओपन करके सबको एक बार चेक करिए, आपकी कहाँ कौन कौन सी साउंड मैच कर रही है। रेस्टोरेंट, जापान, यहाँ से भी जापान साइड की आवाज़ आएगी, यूएसए की रोड की आवाज़ आएगी। अब चलते हैं नेचर में, हमें नेचुरल साउंड को यहाँ पे लगाना है, ठीक है। तो बीच लार्ज वेव, जैसे कि बड़ी बड़ी वेव्स आ रही हैं, मीडियम वेव, ये फॉरेस्ट वाला साउंड लगा देते हैं यहाँ पे। तो जैसे हमने यहाँ पे लगाया, तो देखिए इसमें दो प्रकार के रेडियस आ रहे हैं, ठीक है। यानी ये जो बाहर का रेडियस है, इसके बाहर अगर रहेंगे तो हमें ये आवाज़ नहीं सुनाई देगी। जैसे ही इस वाले रेडियस के अंदर जाएंगे ये आवाज़ सुनाई देगी, और इस वाले रेडियस के अंदर जाएंगे तो और तेज आवाज़ सुनाई देगी। अब देखिए अभी हमें ये आवाज़ नहीं सुनाई दे रही, लेकिन जैसे ही हम इसके पास जाएंगे ना, ये आउटर ग्रीन सर्किल को क्रॉस करेंगे, ये आवाज़ साउंड हमें सुनाई देगी। ये देखिए हल्की हल्की ये साउंड आने लगी है। अब बाहर आ गए तो नहीं आ रही है साउंड। तो आप एक काम कर सकते हैं, इसका जो मैक्सिमम डिस्टेंस वाला है इसको बढ़ा सकते हैं।
तो ये तो कितनी प्यारी आवाज़ आ रही है, एकदम लग रहा है जैसे पक्षी वहाँ पे कलरव कर रहे हैं। तो हर एक चीज़ इस सॉफ्टवेयर में एकदम रियलिस्टिक नज़र आएगी, है ना। हल्का हल्का धुंध है वहाँ पे, पक्षी चहक रहे हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पे मिलेंगी। और वॉल्यूम को छोटा बड़ा धीमा या तेज कर सकते हैं, और फिर से साउंड लाइब्रेरी को ओपन करते हैं। अब देखिए, ये अंडर वाटर, अंडर पानी, अब जैसे छोटी स्मॉल वेव्स की साउंड लगानी है हमको, ठीक है। तो यहाँ पे हम इनको सेट कर सकते हैं, क्योंकि ये हमारा झरना है तो झरने में आवाज़ निकलती है ना, या कहीं यहाँ पे समुद्र है तो हल्की हल्की साउंड आएगी, है ना, जब इसके पास जाएंगे। दूर रहेंगे तो वो साउंड नहीं आएगी। तो ये है लाइब्रेरी पूरी, इसे एक एक करके आप एक्सप्लोर करिए। नेक्स्ट है थिंग्स की, बुलडोजर, कार की तरह, ठीक है, फायर। अब यहाँ पे जो फायर चल रही है ना, इस पे एक साउंड हमें लगाना चाहिए। इस फायर पे हमने फायर साउंड लगा दिया। तो इसका मीनिंग ये है कि इस फायर की जो साउंड है, इस ग्रीन सर्कल के बाहर सुनाई देगी। एक्चुअली में इतनी तेज तो जलती नहीं, कितनी दूर से सुनाई देगी। हम सेलेक्ट में आते हैं और इसका जो मैक्सिमम डिस्टेंस है वो छोटा करते हैं, मिनिमम डिस्टेंस छोटा कर सकते हैं, जैसे ये। और इससे इसका वॉल्यूम थोड़ा स्लो करते हैं। अब सही है, जैसे हम इसके पास जाएंगे, ये देखिए, हमें तेज आवाज़ सुनाई देगी। ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे आग चल रही है, लेकिन दूर जाएंगे तो वो आग की आवाज़ बहुत ही धीरे सुनाई देने लगेगी। नेक्स्ट इफेक्ट मोटर वाइब, तो ये सारी चीज़ें हैं, आप एक एक करके एक्सप्लोर कर लीजिए। नेक्स्ट आता है पीपल, जैसे लोग आप बात करते हैं तो उन क्या करते हैं, जैसे कोई गेम देख रहे हैं, क्राउड उसकी फेवरेट, तो ऐसे डिफरेंट है। तो यहाँ पे किसी खास प्रकार के सिंगल इंसान की वॉइस नहीं है, यहाँ पे क्राउड की वॉइस है, जहाँ पे अगर जैसे आपने ढेर सारा क्राउड बनाया तो इस वॉइस को लगा सकते हैं, जैसे ही उस क्राउड के पास पहुँचेंगे आपको वॉइस सुनाई देगी। तो इस वीडियो में हमने कवर किया इफेक्ट एंड वॉइस को। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इसका समझ में आया होगा कि कैसे यूज़ करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।